नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो ज्योत्ना पवार या यूट्यूब चॅनलमध्ये आपल्या सर्वांचे मनापासून स्वागत आहे आज आपण इयत्ता आठवीच्या वर्गाची हिंदी या विषयाची द्वितीय घटक चाचणी परीक्षा सन दोन हजार बावीस तेवीस प्रश्नपत्रिका उत्तरांसहित अभ्यासणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकूण पंधरा गुणांची आहे आणि वेळ हा एक तासाचा देण्यात आलेला आहे प्रश्न पहिला संजाल पूर्ण की एक एक ठेकेदार ऐसा था एक हा उत्तर ईमानदार था रिश्वत लेने देने को अपराध समझता था दूसरे सही अथवा गलत लिखिए एक गुना सा हाँ एक ठेकेदार पुराना था यह वाक्य गलत है दूसरा अनुभवी ठेकेदार ने बताया कि अधिकारी महोदय रिश्वत चाहते है यह विधान सही है इसलिए हमने सही लिखा हुआ है तीसरे पा ईमानदारी व्यक्ति को अच्छाई के मार्ग पर ले जाती है इस विषय पर अपने विचार लिखिए दोन गुणा सा हा प्रश्न उत्तर बगा ईमानदारी मनुष्य का विशेष गुण है यह व्यक्ति को परेशानियों से मुक्त और निडर बनाती है अच्छाई के मार्ग पर ले जाती है जिससे वास्तविक आनंद और खुशी मिलती है सभी पहलुओं पर ईमानदारी होना बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि यह जीवन भर सकारात्मक योगदान देता है प्रश्न दूसरा सौहार्द सौमन्य से कविता पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए चार गुणा सा हा प्रश्न कृति पूर्ण कीजिए बगा इन बातों में अलग होकर भी हम सब एक है त्याचं त्या उत्तर आहे धर्म में भाषा में कविता वाचून घ्यायची आणि त्यावर आधारित त्या प्रश्नांची उत्तरे लिहायची आहेत दुसरं बघा उत्तर लिखिए खुदा और भगवान बसता है या जरे जरे में कण कण में एक गुणासाठी होता हा प्रश्न तिसरा प्रश्न बघा धर्म के नाम पर लड़ना उचित नहीं है इस विषय पर अपने विचार लिखिए उत्तर: विद्वानों का का मत है है। कि सभी धर्मों सार एक ही धर्म उस असीम शक्ति तक पहुँचने के अलग अलग माध्यम हैं, जिसने इस सृष्टि का निर्माण किया है इसलिए धर्म के नाम पर लड़ना उचित नहीं है प्रश्न तीसरा प्रवाह तालिका पूर्ण कीजिए दोन गुणी कवि की अपेक्षाएं बगा एक पूरी धरती का अंगन ज्ञान विज्ञान की सुगंध से महके दोन सभी खेतों तक नदियों का जल पहुंचे तीन शिल्पकला खूब विकसित हो और चार है यह पृथ्वी फलों फूलों से हरी भरी हो यह कवि की अपेक्षा है प्रश्न चौथा अ निम्नलिखित मुहावर का अर्थ लिखकर कर वाक्यों में मे प्रयोग कीजिये दोन मुहावरे दोन गुणांसाठी विचारण्यात आलेले आहे एक आहे नाक मे दम करना त्याचा अर्थ आहे बहुत तंग करना आणि वाक्य बघा शरारती छात्रोने नई शिक्षिका की नाक मे दम कर दिया दुसरे आहे घोडे बेचकर सोना अर्थ हे निश्चिंत होकर सोना वाक्य रामू हमेशा घोडे बेचकर सोता है प्रश्न चौथ्यातलाच आठो मे आय अवयव का भेद कर, वाक्यो में प्रयोग करो दोन गुणांसाठी बघा के सामने अवयव का भेदे संबंध बोधक आणि वाक्य है मंदिर के सामने भीड लगी है दुसरे पा, ईमानदारी से अवयव का भेद है करण वाक्य है दीदी रुईसे सुंदर गुडिया बनाई प्रश्न चौथ्यातलाच ई सही विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखिए। एक गुणा सा हाँ प्रश्न बगा पौधे ने बाटे नहीं रंग जाती नाम पुचकर फूल आता अपने एक शब्द है जो एक विकल्प है तो निवड़ लिहाय है वाक्य पौधे ने बाटे नहीं नाम पुचकर फूल दूसर वाक्य बगा उड़कर सील कपड़ो मुह पर बैठती नीच पैरों की धूल त्याच्यातला विकल्प सिर विकल्प योग्य आहे उडकर सिरपर बेटती नीच पेरो की धूळ जे तीन ऑप्शन दिलेले आहे एक व्यवस्थित ऑप्शन निवडून आपल्याला ते वाक्य पूर्ण करायचं आहे